दोस्तों, रीता मुर्गी चुराने आई होती है और रीता देखती तो मुर्गी में ताला पड़ा होता है। तभी रीता अमनवा को बुलाती है और अमनवा तलवार लेकर रीता के पास आता है। तभी रीता अमनवा से कहती कि जंजीर काट, और अमनवा जंजीर के वजह पर रीता का हाथ काट देता है और रीता हाथ देखती तो बहुत तेज चिल्लाने लगती है। तभी रीता गुस्सा होकर अमनवा के खोपड़ी मारती है तो अमनवा जाकर दीवार में लड़कर नीचे गिर जाता है। तभी रीता गोलुआ को बुलाती है तो गोलुआ हथौड़ा लेकर आता है और रीता गोलुआ से जंजीर काटने को कहती है। तभी गोलुआ हथौड़ा जंजीर पर मारता है तो जंजीर टूट जाती है और तीनों भाग जाते हैं।